गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम चैप्टर करेंगे साउंड्स ऑफ डी या ईडी। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं डी या ईडी की आवाज़ टै। क्या डी या ईडी की आवाज़ टै होती है? देखिए, ये सुनने में थोड़ा आश्चर्यजनक लग सकता है, लेकिन वास्तव में इंग्लिश में बहुत से ऐसे शब्द हैं जिनके बाद डी या ईडी की आवाज़ टै होती है। देखिए, उसके लिए ट्रिक है पथ, पथक, चप, हंस। ये ट्रिक याद रखनी पड़ेगी आपको। पथक, चप, हंस, यानी कि जब किसी शब्द के अंतिम अक्षर की आवाज़, जब किसी शब्द के अंतिम अक्षर की आवाज़, ये जो ट्रिक है पथक, चप, हंस होती है, यानी कि पै, थ, कै, चै, ख, है और सै होती है, और उसमें डी या ईडी जोड़ा जाता है, तो डी या ईडी की आवाज़ तय होती है। ये रूल बन गया अपना, ट्रिक है जो, यानी कि जब भी किसी शब्द के अंतिम अक्षर की आवाज़, लिखा क्या गया नहीं देखना, उसकी आवाज़ पै, थ, कै, चै, फ, है और सै होती है, और उसमें डी या ईडी जोड़ा जाता है, तो डी या ईडी की आवाज तय होती है। जैसे एग्जांपल LEAP प्लस ED, लिफ्ट। डी जोड़ा गया है इसमें, लेकिन आवाज आएगी लिफ्ट, यानी कि टै की भी आवाज बिल्कुल आधी आएगी सभी में, लिफ्ट। LEAK प्लस ED, लिफ्ट, नोट लिफ्ट, लिफ्ट बोला जाएगा। इसी प्रकार WATCH में ED जोड़ दिया तो वॉस्ट, वॉस्ट। ये डै, यहाँ पे टै की आवाज आएगी, नोट वॉस्ट, वॉस्ट। इसी प्रकार CROSS क्रॉस प्लस ED, उसमें जोड़ दिया तो आवाज आएगी क्रॉस्ड। टै, हल्की सी टै की आवाज आएगी, आधी टै की। इसके अतिरिक्त जब अन्य आवाजों के बाद डी या ईडी को जोड़ा जाता है, तो डी या ईडी की आवाज डै होती है। इनसे अलग कुछ भी अक्षर है, जब उसमें ईडी या डी को जोड़ा जाता है तो उसकी आवाज डै होगी। इसके अतिरिक्त यदि टै और डै के बाद ईडी की आवाज होती है, या कहने का मतलब क्या है, यदि टै और डै की आवाज के बाद डी या ईडी जोड़ा जाता है तो उसकी आवाज इड होती है। टै और डै के बाद यदि डी या ईडी को जोड़ा जाता है तो डी या ईडी की आवाज इड होती है। जैसे वॉन्ट प्लस ED वॉन्टेड, वॉन्टेड। ब्रांड प्लस ED ब्रांडेड। ठीक है, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और इसके बाद हमें इंग्लिश का एक बहुत ही सबसे डिफिकल्ट माने जाने वाली सीरीज को शुरू करेंगे, जो कि है वोकैबुलरी की है। काफ़ी अच्छे और आसान तरीके से आपको वोकैबुलरी याद करना सिखाएंगे। थैंक्स।